हेलो गुड मॉर्निंग पीपल। अगर आप अल्ट्रोज ओनर हो तो जो इशू है अल्ट्रोज में लेफ्ट हैंड साइड से जो रैटलिंग की नॉइज आती है वो शायद आप लोग भी फेस कर रहे होंगे। लेकिन थैंक यू टू सिसिल दगानी एंड जो राम प्रसाद जी हैं उन्होंने फाइनली इसका रेजोल्यूशन आपस में कोलैबोरेट करके सर्विस सेंटर से अपना आइडियाज लगा के वो 80% तक रिड्यूस कर दिया है। कैसे ही आपको वीडियो में दिखेगा। और पहले उन्होंने बहुत रिक्वेस्ट डाली थी, टाटा को बोला भी था, लेकिन आपको एक स्टैंडर्ड आंसर पता है कि ऐसे ही होता है, कोई चेंजेस नहीं है। तो थक हार के उन्होंने ट्विटर में एस्केलेट किया, बहुत जगह एस्केलेट किया, तो टाटा से फाइनली आया कि इसको इस सर्विस सेंटर में ले जाइए और यहाँ पे हम लोग देखते हैं। तो उन्होंने अगेन बोला, मैं पहले भी बहुत बार ले जा चुका हूँ इसको, अगर दोबारा ले जाना है वही आंसर मिलना है तो उसका कोई फायदा नहीं है। तो इस बार उन्होंने कॉन्क्रीट आंसर दिया कि हो सकता है। तो ये गाड़ी लेके गए और वीडियो में जैसे कि दिख रहा है फिल्टर, एयर फिल्टर खोलने के बाद मेरे ख्याल से जो कनेक्टिंग रॉड है ये कनेक्ट होती है सीधे गियर लीवर पे, ठीक है। तो यहाँ पे जो ऊपर ये गोल गोल राउंड वाला लगा हुआ, आई डोंट नो उसको क्या कहते हैं, वो लूज है, जिसकी वजह से थोड़ा हैवी पार्ट है, लूज है। जो मेटल पे अगर हिलेगा तो मेटल पे अगर ये टकराएगा तो ये रैटलिंग की नॉइज करता है। तो ये सब R&D करने के बाद, देखने के बाद उन्होंने एक सोल्यूशन निकाला कि इसमें एक वॉशर लगाया जाए नीचे से, जिससे वो स्टडी हो जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिख रहा है। पहले कैसा था देखिए, बिल्कुल लूज है, हिल रहा है। उसके बाद जब वॉशर लगाया तो बिल्कुल स्टडी हो गया। ये सब करने के बाद उन्होंने गाड़ी ड्राइव की लोकल पे, सब कुछ बढ़िया चल रहा था। लेकिन यहाँ पे याद रखिएगा, ये सब होने के बाद भी उन्होंने जो भी नोन है अल्ट्रोज जो ग्रुप ओनर, उनको ये नहीं बोला कि एकदम करवा लीजिए। उनका एक प्लान ट्रिप था 300-400 किलोमीटर का, वो उन्होंने प्रीपोन किया जस्ट टू चेक कि ये सब कुछ सही चलता है, ये करने के बाद किसी को इश्यू ना हो गियर में या फिर किसी में। तो उन्होंने वो प्रीपोन किया, वो 300-400 किलोमीटर ड्राइव करके आए। उसके बाद सबको बताया कि कोई इश्यू नहीं है, बढ़िया चल रहा है। जो नॉइज है वो 80% तक रिड्यूस हो गया है। इजंट दैट वंडरफुल? वंडरफुल। अब मेरा दूसरा सवाल, पहला सवाल, आई वांट टू रियली सैल्यूट सिसिल भाई एंड राम प्रसाद भाई। बहुत लोग को रेजोल्यूशन मिलता है खुद के पास ही रखते हैं, लेकिन बहुत सारे उनके जैसे, हमारे जैसे ऐसे लोग होते हैं कि ये सब तक शेयर करना चाहते हैं ताकि लोगों तक पहुंच पाए। सो हेड्स ऑफ टू देम। और दूसरी बात, ये मैसेज टाटा के लिए है, रिक्वेस्ट करना चाहूंगा, कोई बंदा आपकी गाड़ी खरीद रहा है, वो बहुत टाइम से ड्राइव कर रहा है, तो उससे अच्छा फीडबैक आपको कोई नहीं दे सकता। अगर किसी को इश्यू आ रहा है तो जो स्टैंडर्ड आंसर मिलता है ना डीलरशिप से, सर्विस सेंटर से, प्लीज इसको चेंज करवा दीजिए। नहीं, इसमें ऐसी होता है, ऐसी होगा, तो इससे डिसैटिस्फैक्शन बढ़ेगा। अगर मैं भी हूं, मुझे कोई इश्यू आ रहा है, मैं सर्विस सेंटर जाता हूं, अगर मुझे स्टैंडर्ड आंसर मिलता है, कोई रेजोल्यूशन नहीं मिलता, तो ऑब्वियसली सोचिए कि मेरा एक्सपीरियंस कैसा होगा, डिसैटिस्फैक्शन जरूर होगा। तो जो स्टैंडर्ड आंसर है वो खत्म कीजिएगा। मुझे पता है बहुत सारे लोग छोटे मोटे कंप्लेन भी करते हैं, लेकिन जो मेनली कंप्लेन आते हैं ना बड़ी बड़ी, तो उसको एक बार ध्यान में रख के, उसको जो स्किल्ड टेक्नीशियन है उससे एक बार R&D तो करवाइए। और जैसे ये इश्यू है, ये कस्टमर ने मिलकर सॉल्व किया है। टाटा पहले से ही सर्विस सेंटर में किसी स्किल्ड को बोल देता है ये इश्यू आ रहा है, इसको रेजोल्यूशन निकालो। तो अगर कोई स्किल्ड है, अगर टाटा ने बोला है, जैसे हम जॉब करते हैं, अगर हमारा जो ऊपर हमारे जो VP मैनेजर है वो बोलते हैं हमको कि ये चीज है, इसको सॉल्व करना है, ठीक करना है, ऑब्वियसली अगर हमें बोला गया तो हम उसमें जी जान लगा देते हैं, उसका रेजोल्यूशन निकालने की कोशिश करते हैं। वही टाटा को करना चाहिए, सर्विस सेंटर, और वो लोग मेहनत करेंगे, कोई प्राइजेस भी रखना चाहिए जिससे इश्यू रिजॉल्व हो जाए। ये इश्यू अगर टाटा से रिजॉल्व होके अगर एक नोटिफिकेशन आता जो रैटलिंग की नॉइज से कम हो गई, आके करवा लीजिए, कितना अच्छा लगता लोगों को। लेकिन नहीं, ये कस्टमर ने मिलजुल के किया है। तो रिक्वेस्ट, प्लीज छोटे से छोटा भी इश्यू हो तो उसको इग्नोर मत कीजिएगा। जो स्टैंडर्ड आंसर है ऐसे ही होता है, उसको खत्म करवा दीजिएगा कि जो सेटिस्फेक्शन रेट है वो बढ़े और लोगों को टाटा की गाड़ियों पे भरोसा होने शुरू हो। टाटा की गाड़ियां तो फैंटास्टिक है, प्रोडक्ट अच्छा है, लोगों को 90% लोग को इश्यू है कि जो सर्विस का इश्यू है डीलरशिप का, प्लीज उसको चेंज कर दीजिए, लोग का माइंडसेट चेंज कर दीजिए। आपका जो ये रैटलिंग नॉइज है 80% तक कम हो जाएगा, एज कंफर्म्ड बाय सिसिल भाई एंड राम प्रसाद भाई। अगेन उन लोग को मैं थैंक यू बोलना चाहूंगा। ये था आज का वीडियो। होपफुली ये वीडियो आपको हेल्प करे, रैटलिंग नॉइज कम करे, आपकी गाड़ी चलाने का एक्सपीरियंस अच्छा करे। आपसे दोबारा मिलते हैं ऐसी किसी वीडियो में। टिल देन टेक केयर, बी हम्बल, बी पोलाइट एंड बाय बाय।